मेरे एम्पियर मैग्नस 6 में एक जो है छोटा सा प्रॉब्लम आ रहा है, वो ऐसा है कि इसकी रेटलिंग नॉइस आ रही है। तो कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये जो है गड्ढों में जाकर बहुत बज रहा था, ठीक है। और इसका जो ये वाला पार्ट है, ये पूरा वाला, ये जो है इधर से भी अलग से साउंड आ रहे थे, वो इतना ज़ोर से बज रहा था। तो मैंने एक सिंपल से ट्रिक यूज़, इसके जो स्क्रू है वो मैंने खोल लिए और वापस से जो है इसको दबाकर अच्छे से लगा लिए। तो ये जो साउंड है वो तो कम हो गया, बिल्कुल नहीं गया ऐसा नहीं है, बट थोड़ा सा कम हो गया। मतलब इधर से आपको ये स्क्रू खोलना है, उधर से उस साइड वाला स्क्रू खोलना है, और इसको जो है थोड़ा सा ऊपर करके, थोड़ा सा ऊपर करके ऐसा निकल जाएगा। ये निकाल कर मैंने इसके ऊपर डबल साइडेड टेप से अंदर से जो है वो कुछ कुछ ठिकानों से लगा दिया है। मतलब इधर 1 2 3, उधर 1 2 3, ऐसे लगाकर मैंने उसको वापस से जोड़ लिया। तो रेटलिंग नॉइज़ जो है अभी बिल्कुल नहीं आ रहा है, बिल्कुल ख़त्म ही हो गया है। मतलब सर्विस सेंटर जाने की मेरे को ज़रूरत नहीं पड़ी। ये जो ट्रिक है आप घर पे भी यूज़ कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट में अंदर ज़रूर बताना।